घर में रेडी हो गई है। ये जब दादा रहता था ना, हाँ ये लगाने से बहुत अच्छा है। कैसा लगा? उठ गए मुंडे सुबह सुबह। सो वेलकम बैक टू आवर चैनल गाइस। होप करदे हो तुसीं सारे वधिया होंगे अपने घर ते आपां बिल्कुल घैंट आ। ते सुबह दे बजे 6:30 हो गए जो हुण चले आ मुंडे थोड़ा घूमन फिरन। ठीक है, अज्ज है डे है संडे ते चेक करो झोटा कैम बाई कैम बतकां वाला बैग। चल हेलमेट पा निकलिए ते जाने आ तुहानूं बंदियां नाल मिलाउने आ। और लेट हो गए, उन्होंने 6:30 बजे का टाइम कहा सी ते टाइम तुहाडा हो गया जो 6:27 ते आपां पहुंच जाना आ। फिर उत्थे बाइक ला के फिर गाड़ी आपां जावांगे। ओके मित्रों, चलो बई। आज साडा ऑफिस ते आप अपने ऑफिस दे इत्थे बाइक लाता आ। ठीक है, क्योंकि ट्रैकिंग करन जाना, ट्रैकिंग ते तुर के होनी आ। ते उस तो बाद यार ठंड बड़ी यार, हत्थ फ्रीज हो गए पूरे। ते उस तो बाद फिर करदे आ नहीं कुछ, तुर के जाना ट्रैकिंग ते तुर के जाना पड़ा। सो ट्रैकिंग ते तुर के होंदी, इसलिए आप बाइक इत्थे लाता आ। फिर हुण टाइम इत्थों बाइक चक्कांगे घर घरों फिर गुरुद्वारे है ना। तो चेक करो सुबह सुबह मौसम चेक कितने आ गए। देखिए रिया दीदी आ रही है बाइक बैग के साथ। इस लोग ने बहुत ही टाइम लगा दिया। हम लोग को बोला था हाँ मित्रों कि सानू इन्होंने कहा सी कि 6:30 बजे होंगी, खुद 6:45 बजे आईया। तुम यहाँ तक कभी यकीन नहीं करना, ठीक है ना, ये ट्रस्ट नहीं करना जो मेरा भरा। मैं तुम सही गल कह दे, 100 के दी आखा बोलिया भाई। चेक करो आँख फुल गया कैसे सुहा नहीं अच्छा से। तो एक और बंदा आया और ना भी मिलाने आ। लो जी करोने दर्शन तुहानू चेक करो। ते साडे नाल एक होर बंदी जुड़ गई आ, क्योंकि बंदा नहीं कहना, ठीक है। ते अगे अगे इधर देखो, इधर देखो एक कुड़ी शर्माउंदी आ। कोई नहीं तुहानू बाद च विखाउने आ। ते बाकी चेक करो मित्रों अक्खां सुज्जियां पईयां जे। बाकी आ गाइयां चेक करो सुबह सुबह। मैं शिलोंग च फर्स्ट टाइम देखी हाँ गाइयां चेक करो दी। बाकी मैं फर्स्ट टाइम देखी है शिलोंग, क्योंकि शिलोंग च ना गाइस इन्नियां होंदियां नहीं गाइयां। होंदियां जेह्ड़े इत्थे दे तुहानू पता भइया ने पालियां होंदियां। ते जेह्ड़े इत्थे दे लोकल आ ओह् ते इन्नियां पालदे पूलदे नहीं, उन्हां नूं इन्ना इंटरस्ट नहीं हैगा। बट साडे दी ते अपने चलो आपां पूजा होंदी। चलो बाकी जाने आ ते तुहानू भी नाल नाल लैके जाने आ। सुबह सुबह चेक करो कोई नहीं आ, घना रोड आ ते गड्डी आउंदी आ लागों। हाँ भाई भी साडा आ गया आ। और भाई गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग। ये भाई बड़ा रहा मैं निकला, एक पहले स्कूटी लैके आ गया। आप भी इन्होंने कहा सी कि आप इत्थे तक बाइक लै आने बाद च घड़ी वेट लांगे। हाँ जी इन्ने मेरे दोस्त स्कूटी ले आया। हाँ चल चल के आया। लो जी मित्रों एक बार फिर आ गए थे, जो पहली बार शुरुआत हुई सी उत्थों ही हुई सी, हुण फिर होण दिया लिटरली 2-3 साल बाद।
ਹਨਾ। ਸ਼ੇਰ ਭੱਜ ਗਈ ਸਾਲਿਆ ਪਿਛਵੇ ਲੈਫਟ ਵੇ ਨਹੀਂ ਟ੍ਰੈਕਿੰਗ ਆਈਲੈਂਡ ਇਹਨਾਂ भारत माता की जय। यहाँ से स्टार्ट किया था। देखो मित्रों 4 बजे तैयार इतने ब्रिज ਹੁੰਦਾ ਸੀ पिछली बार ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਹੁਣ ਟੁੱਟ ਗਿਆ। वो ਇਹਨੂੰ ਕਹਿ ਭਾਈ ਇਹਨੂੰ ਕੱਲੀ ਨੂੰ ਉਤਰਾਈ। ਬਾਬੇ ਕਿੱਥੇ ਬਾਬੇ ਪਹਾੜਾਂ 'ਚ ਬਾਕੀ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਮਿੱਤਰੋ ਗ੍ਰੀਨਰੀ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਆ ਮੋੜ ਆ ਪਾ ਲਾਤਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਚੈੱਕ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਓ ਬਾਬਿਓ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ ਮੋੜ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਠੀਕ ਆ ਬਾਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ पैकिंग है पाइप पे चलो बना रहा है जी आ जाओ वेरी गुड Wow, so beautiful, so elegant, just looking like greenery water. देखो ताई यार ये कितनी औसम है यार। बढ़िया ना ट्रैकिंग मजा आना घर में वो आगे जाना है यार आराम से दिया अब बाद में यहीं से चल के जाना है तो वाहिगुरु वाहिगुरु चलो फिर ही तो व्लॉग देख ਆਪਾਂ ਭਰਾ ਫੇਰ ਉਧਰ ਪਹੁੰਚਣਾ एक भाग गया एक दो ब्रो ये लोग धूप को देखते हो धूप पीला पीले की वजह धूप वाह फाइनली हमको धूप मिल गया मैं पहुंच ही गए वे ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਉੱਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਆ ਮਿੱਤਰੋ ਤੇ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਤੇ ਵਿਊ ਤਿਆਰ ਬਾਈ ਤਿਆਰ ਕਹਿੰਦੇ ਧੁੱਪ ਮਿਲ ਗਈ ਆ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਦੀ ਧੁੱਪ एटमॉस्फेयर क्रॉस करता है ਐਟਮੋਸਫੇਅਰ ਤੇ ਇੱਥੇ 0 ਡਿਗਰੀ ਆ ਸਾਡੀ ਕੁਲਫੀ ਬਣਨ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ धूप निकले 0 ਡਿਗਰੀ ਤੇ 0 डिग्री में धूप मिल रहा है ਆਪਾਂ ਇੱਕਦਮ ਜੰਗਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਬੰਦਾ ਨੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਯਾਦ ਖਾਲੀ ਦੇਵੀ ਔਰ ਸੱਜਣੋ ਤੇ ਬਰਫ਼ ਪਈ ਜੋ ਚਿੱਟੇ ਚਿੱਟੇ ਦਿਖਣ ਦੇ इधर 0 डिग्री च घूमन लगी ਟੋਪੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣ ਦੀ नहीं चलो अभी बोला ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਪਹੁੰਚ ਹੀ ਜਾਈਦਾ ਬ੍ਰਿਜ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਆਪਾਂ ਓਏ ਰੱਦੀ ਖੁਸ਼ ਹੋਣ ਡਿਆ और थे पहाड़ ये चलो लमक के इधर नु आ भाई ओ हाँ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਵੇਖੋ ਨੂੰ ਜਹਾਜ਼ ਚ ਲੈਣ ਆਏ ਬਾਤ ਤਾਂ ਨੂੰ ਹੁੰਦੀ ਹੁਣੀ ਸਾਥ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ
ਈਕੋਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼। ਸੋ ਗਾਇਸ ਫਾਈਨਲੀ ਵਿਦ ਦਾ ਹੈਲਪ ਆਫ ਗੂਗਲ ਮੈਪ ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਰਸਤੇ ਤੇ ਨਿਕਲ ਗਏ ਕਿਉਂਕਿ ਗਾਇਸ ਰਸਤਾ ਲੱਭਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਸੀ ਲਿਟਰਲੀ। ਤੇ ਪਾਲਾ ਤੁਰੇ ਆਪਾਂ ਵੀ ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਬਾਅਦ ਨਿਕਲੇ ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ टी गार्डन पे। चेक करो, टी गार्डन पहुंच गया हम लोग। 4 मील पहुंच गया। सो गाइस चलते चलते ਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗ ਗਈ ਸੀ, ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇ ਇਹਦੀ ਟੋਪੀ ਗੁੰਮ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਕਿਹੜੀ ਤੇ ਫਿਰ गुम हो गए हाँ तब मैं ऐसा चल गया सी ना, वो टाइम में टोपी गुम कर दिया सी। ये इन मानो अच पैर देना सी कर जाने। जिन्हों भी टोपी मिलेगी मेरे भरा ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਰਿਟਰਨ ਕਰ ਦਿਓ, कांटेक्ट कर लो। ठीक है, कौन सा रंग का था? काला। ठीक है, काले कलर दी। ਕਾਲੇ ਰੰਗ ज्यादा मंत्र मत करना। चलो चलो ठीक है। जिन्हों भी मिले सी। पानी गर्म है अभी तक? हाँ हाँ ये रिवॉर्ड देगा 500। अच्छा 100 का टोपी 500। मस्त जोक मारा रे ये हंस रहे हलकट हंस। रेडी हो गई है ते रौनक भाई लेट आया, बाकी सारे छको। चीयर्स। खाओ खाओ। पानी फड़ाई। क्या मिला था हम लोग को जंगल में? यहाँ में केला खा रहा था, हम लोग भी आ गया इसका। देखो फिर बाकी सारे पहुंचे। ਹੁਣ ਥੱਕ ਗਏ ਮਿੱਤਰੋ, ਹੁਣ ਰੋਟ ਠਾਣੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਵੇਖਦੇ ਆ ਕੀ ਕਰਨਾ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਮਿੱਤਰੋ ਆਪਾਂ ਤੋਂ ਖਾ ਪੀ ਕੇ ਉੱਥੋਂ ਕਲੀਨ ਕਰਕੇ ਜੋ ਸੀ ਆਪਾਂ ਪਲਾਸਟਿਕ 'ਚ ਰੱਖ ਲਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਬਾਕੀ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਰਸਤੇ ਥਾਣੀ ਜਾਉਂਗੇ। ਰਸਤੇ ਥਾਣੀ ਕਿਉਂ ਜਾਉਂਗੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦਾ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੰਮਾ ਪੈ ਜਾਣਾ ਹੈ। तो ਆਪਾਂ रस्ते थाने जाने थक गया पूरा, नहीं थका? चलो फिर और चलाएगा आपको, फिर से जंगल से चल दो फिर। नहीं जंगल से क्यों? बैक बोल रहे। ये जब दांत दर्द होगा ना, हाँ ये लगाने से बहुत अच्छा है। कैसा लगाता है ये? इसको सुखा के हाँ इसका बिच्ची आओ बे, इसका बिच्ची ना ये वाला हाँ बीड़ी वो करके सिगरेट के अंदर में डालने से वो होता। काटा है बाबू। वाह, ते जेरा भी दंद पीड़ करूगा आ ला लियो। ठीक है जी, बाकी अपन बस्ती क्या हस्ती ब्रो। ਤੇ ਗਾਇਸ ਆ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਆਏ, ਇਹ ਨਿਕਲਿਆ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਿਲੋਂਗ ਪੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਉੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਸ਼ਿਲੋਂਗ ਪੀਕ ਪੁਰਾਣੇ ਵਲੌਗ 'ਚ ਵੇਖ ਲਿਓ। ਸ਼ਿਲੋਂਗ ਪੀਕ ਦਾ ਵਲੌਗ ਜਿਹਨੇ ਨਹੀਂ ਵੇਖਾ, ਜਿਹਨੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਬੋਰਡ ਵੀ ਵਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਸ਼ਿਲੋਂਗ। ਚਾਹ ਬੱਤੀ चीनी भी लियाओ फिर चीनी। तो फॉर्च्यूनर सामने से चल गई, बट हम लोग टैक्सी में जाएंगे क्योंकि ये लोग थक गया है और मेरा डंडा तो चल भाई चल। स्टार्टिंग प्लेस। चंगा बाय बाय। इसका घर इधर है। सो गाइस अंजलि ला के छाड़ता है टैक्सी वाले ने। हम उत्थे जाने अपनी हो क्लीन लगे, उतो बाइक कट गए हाँ ते घर जाने। ठीक है गाइस, नींद भी आती थक पता ही है। अब 4 मील पहुँच गए सी, 4 मील बहुत ही दूर है हाँ, तुर के बहुत ही।